मिला ना प्यार जिसे माँ का उम्र भर उसको हर एक चेहरे में बस माँ दिखाई देती है। रब पे हम पर करम नहीं होते, माँ ना होती तो हम नहीं होते। माँ से अच्छी मेरे भगवान की सूरत ही नहीं, माँ है मौजूद तो मंदिर की जरूरत। दास्ता से बड़ी जंजीर नहीं होती है, जिगर से बढ़ के कोई पीर नहीं होती है। कोई भगवान हो रहमान या सुल्तान कोई, माँ से बढ़कर कोई तस्वीर नहीं होती। मेरी कविताओं को मिले आपके बेशुमार प्यार का बहुत बहुत आभार। भगवान ने जब सोचा कि वो हर घर में नहीं रह सकता, तो उसने माँ बनाई और अपने प्रतिनिधि के रूप में हर घर में भेज दी। जरा सोचें कि माँ हमारे जन्म के समय क्या क्या कष्ट उठाती है, अपनी जान तक दांव पर लगाती है, कैसे कैसे हमें पाल पोस कर बड़ा करती है, और हम बड़े होकर माँ बाप के साथ कैसा व्यवहार करते हैं, उनकी सेवा करने से बचते हैं, कई बार उन्हें वृद्धाश्रम तक छोड़ाते हैं। मेरा निवेदन है कि यदि आपके माता पिता जीवित हैं, तो उनकी भरपूर सेवा करें, उनके आशीष लेकर घर से बाहर निकलें, और अगर देह रूप में विद्यमान नहीं है तो वर्ष में एक दिन उनकी स्मृतियों को समर्पित करें, उन्हें याद करके अपनी श्रद्धांजलि दें। आपका घर हमेशा सुख समृद्धि से भरा रहेगा और आपके बच्चों में संस्कार आएंगे। मैं आपको माँ पर एक कहानी नुमा कविता सुनाता हूँ, अगर अच्छी लगे तो इसे सबको फॉरवर्ड करें। जब आंख खुली तो अम्मा की गोदी का एक सहारा था, उसका नन्हा सा आंचल मुझको भूमंडल से प्यारा था। उसके चेहरे की झलक देख चेहरा फूलों सा खिलता था, उसके आंचल की एक बूंद से मुझको जीवन मिलता था। हाथों से बालों को नोचा, पैरों से खूब प्रहार किया, फिर भी उस माँ ने पुचकारा, हमको जी भर के प्यार किया। मैं उसका राजा बेटा था, वो आंख तारा कहती थी, मैं बनू बुढ़ापे में उसका बस एक सहारा कहती थी। उंगली को पकड़ चलाया था, पढ़ने विद्यालय भेजा था, मेरी नादानी को भी निज अंतर में सदा सहेजा था। मेरे सारे प्रश्नों का वो फौरन जवाब बन जाती थी, मेरी राहों के कांटे चुन वो खुद गुलाब बन जाती थी। मैं पढ़ा हुआ तो कॉलेज से एक रोग प्यार का ले आया, जिस दिल में माँ की मूरत थी वो राम कली को दे आया। शादी की पति से बाप बना, अपने रिश्तों में झूल गया, अब करवा चौथ मनाता हूँ माँ की ममता को भूल गया। हम भूल गए उसकी ममता, मेरे जीवन की छाती थी, हम भूल गए अपना जीवन वो अमृत वाली छाती थी। हम भूल गए वो खुद भूखी रह करके हमें खिलाती थी, हमको सूखा बिस्तर देकर खुद गीले में सो जाती थी। हम भूल गए उसने ही होठों को भाषा सिखलाई थी, मेरी नींदों के लिए रात भर उसने लोरी गाई थी। हम भूल गए हर गलती पर उसने डांटा समझाया था, बच्चा हूँ बुरी नजर से काला टीका सदा लगाया था। हम बड़े हुए तो ममता वाले सारे बंधन तोड़ाए, बंगले में कुत्ते पाल लिए, माँ को आश्रम छोड़ाए। उसके सपनों का महल गिरा कर कंकर कंकर बीन लिए, खुद गर्जी में उसके सुहाग के आभूषण तक छीन लिए। हम माँ को घर के बंटवारे की अभिलाषा तक ले आए, उसको पावन मंदिर से डाली की भाषा तक ले आए। माँ की ममता को देख मौत भी आगे से हट जाती है, गर्मा अपमानित होती धरती की छाती पट जाती है। घर को पूरा जीवन देकर बेचारी माँ क्या पाती है, रूखा सूखा खा लेती है, पानी पी कर सो जाती है। जो माँ जैसी देवी घर के मंदिर में नहीं रख सकते हैं, वो लाखों पुण्य भले कर ले इंसान नहीं बन सकते हैं। माँ जिसको भी जल दे दे वो पौधा संतल बन जाता है, माँ के चरणों को छूकर पानी गंगा जल बन जाता है। माँ के आंचल में युगों युगों से भगवानों को पाला है, माँ के चरणों में जन्नत है गिरजाघर और शिवाला है। माँ कविता की साथी जैसी मानुषी।
पदावली खुशरो की अमर रुबाई है। माँ आंगन की तुलसी जैसी पावन बरगद की छाया है। माँ वेद ऋचाओं की। Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.